एक्टिवा स्कूटी में हम दिखाएंगे वेलनीटर गोली कैसे डालते हैं। ये है हमारी एक्टिवा बाइक। ये देखो हमने क्लच इसका खोल लिया इस साइड का। इसमें हुआ क्या था, ये जो हमारी प्लेट थी, ये प्लेट हमारी, ये वेलनीटर, ये चीज़ ख़राब हो गई थी। इसमें हम दिखाते हैं, ये जो इसकी बुश है, ये देखो इसमें पूरी ग्रिप, ये पूरी गिर गई है। तो इसे हमें चेंज करना है, ये ख़राब हो गई थी। ये देखो ये टूट गई थी, ये चीज़ ये टूटी है, ये टूट गई थी यहाँ से, आप देख सकते हैं ये टूटी है, ये ख़राब हो गई। तो हमने ये नया डालेंगे, ये नया है। इसमें दिखाते हैं, ये जो बुश है इसमें देखो एकदम ये मुलायम जाएगी टाइट, ये मुलायम फिक्स है बुश। और इसकी देखो ये वेलनीटर होता है, ये ख़राब हो गई हमारी, इसे रिपेयर करेंगे, देखते हैं कैसे करते हैं। पहले तो ये क्लच शू होते हैं, इसे घिसने से गाड़ी अच्छा पिकअप पकड़ती है। तो जब भी आप क्लच खोले तो इसे रेकमाल से इसे घिस लें, आपकी गाड़ी अच्छी चलेगी, इससे पिकअप ज़्यादा मिलेगा गाड़ी को। अब इस पीले प्लेट से कटोरे को ऐसे लगा देना है। ये वार्शल है, वार्शल ऐसे फिट करना है, बोल्ट है। इसे ऐसे ये हमारी क्लच कस गई। ये जो हमारी नई वेलनीटर है, ये वेलनीटर गोली है। हमें इस वेलनीटर में हल्का हल्का ग्रीस लगाना है, ये प्रॉपर्ली काम करे इसकी गोली और आवाज़ ना करे। अगर ये सूखी, इसमें ग्रीस भी लगाओगे, इसे सूखी लगाओगे तो आपकी गोली आवाज़ करेगी। जो वेलनीटर गोली होती है वो आवाज़ करती है। ये वाली हमारी फिट हो गई। अब ये जो कवर है, कवर को ये ऐसे दबा के लगा दें। और हर समय ध्यान देना, ये जो बोर्ड है इसमें कभी ग्रीस ना लगे, ग्रीस का कपड़ा हाथ ना लगे। इसमें भी हल्का हमने थोड़ा ग्रीस लगा दिया, हल्का, ज़्यादा नहीं। इसे ऐसे लगा दो।
ऐसे लगाते हैं। ये वाली साइड हमारे अंदर जाएगी। और ये बुश इसके अंदर ये फिट हो गई। थोड़ा इसे कपड़ा लगा लो, ग्रीस लग गया। ये बेल्ट इसके बीच में रहेगी। उसके बाद ये जब ये गरारी है बड़ी सी, देख सकते हैं, ये ऐसी लगेगी। इसके बाद ये जो प्लेट है, प्लेट ऐसी लगेगी। प्लेट लगने के बाद ये ऐसी लगेगी। उसके बाद ये जो वाशल है इसे ऐसे लगा देंगे। और ये बोल्ट बोल्ट है हमारी, इसे पाने से ये छोटी हो तो आप इसे तो ये हमारी कस गई है फुल। दिखाते हैं जो सेल्फ की ये रेचीट है, ये सेल्फ की के पीछे एक वार्शल होगी, ये वार्शल लगा लो। उसके बाद आपको इसे वो जगह जो दिख रही है इसे ऐसे ऐसे लगा देंगे। आप देख सकते हैं ये लग गई, ये यहाँ लग गई, ये घूमती है। स्लैब घुमाने पर ये चीज़ गरारी में टकरा कर ये गाड़ी स्टार्ट करती है। तो उसके बाद ये इसका कवर है, देख सकते हैं कवर। इसे ये भी हमारी फिट हो गई। इसके बाद हम कवर लगाते हैं। इसका कवर लगा के आपको दिखाते हैं स्टार्ट करके गाड़ी अब कैसी है। पहले क्या हो रही थी, ये चीज़ ये जो हमारा ये कट गया था, ये यहाँ, तो ये इसमें टकरा रही थी, तो ये ख़राब हो गई थी, तो इसे हमने बदला। और जो ये बेलनीटर होता है, ये बेलनीटर होता है, इसे बेलनीटर बोलते हैं। और ये बेलनीटर की गोली थी, इस गोली को चेंज किया। तो हम स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको पूरी फिटिंग करके कैसे आवाज़ आ रही। पहले तो बहुत ख़तरनाक आवाज़ आ रही थी, ऐसा लग रहा था कुछ टूट गया इसके अंदर। तो इसे हमने चेंज कर दिया। अब देखते हैं कैसी आवाज़ आती है। ये हमने कवर बैठा दिया, अब हमें बोल्ट लगानी है, दिखाते हैं। ये हमारी बोल्ट फंस गई पूरी। तो हम स्टार्ट करके दिखाते हैं आवाज़ कैसी आ रही है इसकी। हमने सब चेंज कर दिया था, इसका बेलनीटर गोली बेलनीटर इसका चेंज कर दिया। क्लच भी इसका, क्लच में कुछ हुआ नहीं था, फिर भी क्लच हमने खोल के साफ़ कर दिया। तो हम दिखाते हैं स्टार्ट करके आवाज़ कैसी आ रही है। ये देखो हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी, आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। और पहले स्टार्टिंग पे ही इतनी खतरनाक आवाज़ करते हैं, ऐसा लग रहा है क्या टूट गया इसके अंदर। तो हमने खोला तो हमें दिखा कि वो चीज़ ख़राब थी बेलनीटर, तो इसकी बेलनीटर चेंज कर दी हमने। तो यही थी बस। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। प्लीज़ हमारे चैनल को
लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।